हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से वीजिंग और ब्रेथलेसनेस का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। वीजिंग का मतलब होता है जो सांस लेते टाइम इस टाइम कफ कोल्ड के उसमें खरखरी सी आवाज़ आती है, साए साए सी आवाज़ आती है, सीटी जैसी बजती है। सांस लेते तो ऐसा लगता है बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई दे रही है बाहर तक की। ये अंदर की जो फ्लेगम होता है यानी ज़ुकाम जो होता है, म्यूकस जो होता है वो ऐसा अटक रहा होता है, जम रहा होता है। उसकी वजह से प्रॉपर तरीके से सांस नहीं ले पाते और सांस ना लेने की वजह से आवाज़ भी उसमें आने लगती है, साए साए की आवाज़ आने लगती है और सांस लेना मुश्किल भी हो जाता है। और ठंड भी बढ़ रही है, ठंड अचानक से काफ़ी बढ़ चुकी है, तो उसकी वजह से ठंडे में कफ एंड कोल्ड ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है और इंक्रीज़ होते जा रहा है, लोगों को एक दूसरे से कैच करता चला जा रहा है। और ये कफ एंड कोल्ड में क्या हो रहा है, जो कफ निकल रहा है चाहे नाक से हो या गले से हो, वो येलो कलर का हो जा रहा है, यानी पीले रंग का या हरे रंग का गाढ़ा गाढ़ा सा चिपचिपा, और कुछ लोगों को उसमें से स्मेली आ रहा है। तो ये सब चीज़ें एक साथ हो रही है। अगर आपको वीजिंग और ब्रेथलेसनेस के प्रॉब्लम हो रही है तो आज मैं उसी का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा ठंडा जैसे हो रहा है, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा कपड़े पहने जा रहे हैं, तो बहुत टाइट कपड़े ना पहनिए, इतना पहनिए कि फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहे। पहनना तो ज़रूरी है मगर उसके साथ ऐसा हो कि बॉडी में स्टिफनेस ना आए और हाथ पर चल सके, वरना हाथ पर चलेंगे नहीं तो और ज़्यादा स्टिफनेस आने का डर रहेगा, जिसकी वजह से ज़ुकाम और बढ़ता चले जाएगा। अब पानी तो प्रॉपर डेली का जो 3 लीटर चाहिए होता है वो ज़रूर पीजिएगा, हर किसी के एडल्ट के हिसाब से बता रही हूँ। और ज़रूरत से ज़्यादा चाय कॉफ़ी नहीं पीजिएगा, जितनी लिमिट में उतनी पीजिएगा। साथ में अपने डॉक्टर को जो भी दिखाया है, प्रिकॉशन लिए वो लेते रहिए। और कुछ लोगों को भाप लेने की ज़रूरत है तो भाप लीजिए, क्योंकि ऐसा होता है कि इस टाइम में जैसे ज़ुकाम बढ़ रहा है और उसमें नेज़ल कैविटी पूरी ब्लॉक होती चली आ रही है, क्योंकि फ्लेगम जो होता है, जो म्यूकस होता है, जो बलगम होता है, वो पूरा नेज़ल कैविटी और हलक ऐसे करके पूरे में जम रहा है, जिसकी वजह से बोलना भी मुश्किल हो रहा है, हलक में दर्द भी हो रहा है, यानी टॉन्सिल की प्रॉब्लम भी हो रही है। साथ ही साथ सांस लेना मुश्किल हो रहा है, सांस ले रहे हो तो उसमें सांस मुंह से लेना पड़ रही है कभी कभी, और ऐसा लग रहा है कि अगर लेट जाओ तो सांस लेना मुश्किल है, और फिर बैठ जा रहे हैं उठ करके, और साथ में फिर साए साए की आवाज़ आ रही है और खांसी भी लगातार बनी हुई है। तो ये जो एक साथ प्रॉब्लम हो रही है, तो आज मैं उसका ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। ये डायरेक्टली हो गया है ठंड का अटैक, हो मतलब एक तरह से ठंडी हवा बॉडी के अंदर चली गई है, जिसकी वजह से जो फ्लैगम है ज़रूरत से ज़्यादा बॉडी में बन नहीं रहा है, यानी जिसको कफ बोलते हैं, कफ ज़्यादा बन रहा है। तो लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप, स्किन पहले टेप है, कोई और से टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब जिन्होंने कोर्स करा हुआ नहीं, ये पता है कि आयुर्वेदिक के पेशे में यूज़ होती है ब्योल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट होती है। टॉर्च हीटर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये ब्योल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। अब जो जिनके पास मैग्नेट नहीं है तो उनके लिए सॉल्यूशन ये है कि हर घर में मेथी दाना मिल जाता है। मेथी दाना फेनुग्रीक सीड है, तो ये जो वही है खाया जाता है, जिनको तड़के में इस्तेमाल करा जाता है। इनका काम होता है प्रेशराइज करना। ब्योल मैग्नेट का काम होता है एडवांस लेवल पे स्टिमुलेट करना। और अगर आपने मेथी दाना लगाया तो डेली में नया मेथी दाना लगाया जाएगा। अगर दिन में लगा रखा तो गीला होकर ख़राब हो जाता है, उसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। ब्योल मैग्नेट का गीला होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मेटेलिक होती है और लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है ब्योल मैग्नेट। अब जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ वो TCM के बताने जा रही हूँ। जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग तो समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM ब्योल मैग्नेट का चार्ट आपको ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर इजीली मिल जाएगा। TCM ब्योल मैग्नेट भी आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर का पार्ट है, और TCM ब्योल मैग्नेट के अकॉर्डिंग पॉइंट जो है ब्योल मैग्नेट से या फिर मेथी दाने से लगाइएगा, कलर से नहीं लगाइएगा। जिनको कलर की नॉलेज है उनके लिए तो ठीक है, वो लोग समझ जाएंगे, लगा लेंगे। बाकी लोग या तो ब्योल मैग्नेट लगाइए या फिर मेथी दाना। लोकेशन समझिएगा, ये हमारी इंडेक्स फिंगर है। अब देखिए इंडेक्स फिंगर में थंब की साइड जो मेरिडियन चलती है वो लंग्स की मेरिडियन चलती है। तो ये देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है लंग्स का फर्स्ट पॉइंट LU1, फिर आ जाएगा लंग्स का 6th पॉइंट, ये 6 हो जाएगा। फिर ये अपर जॉइंट से थोड़ा सा नीचे को बढ़ेंगे तो ये पॉइंट आ जाएगा LU7। तो ये देखिए LU7 6 फर्स्ट। फिर इसी इंडेक्स फिंगर में मिड में जो मेरिडियन चलती है वो पेरिकार्डियम की चलती है।
P6 ये पॉइंट आएगा। अपर जॉइंट से थोड़ा सा नीचे मिडिल जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे सेंटर में इंडेक्स फिंगर में, तो ये P6 आ जाएगा। फिर देखिए हमारे रिंग फिंगर से मिडिल फिंगर से सीधी एक लाइन रिस्ट के मिड तक आती है। जब ये रिस्ट के मिड तक आती है तो यहाँ पे मिड से ये टर्न कर जाती है इस तरह से। जब ये टर्न कर जाती है तो देखिए थंब के बेस पे मिड में क्रॉस करती है, तो ये बिल्कुल देखिएगा ये इस तरह से। अब ये पॉइंट इसका लोकेशन समझिएगा, ये हमारा CV का 17 है, ये इस तरह से आएगा कि हमारे इंडेक्स फिंगर का जो किनारा है इस तरफ को आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जो ये थंब का लोअर बेस है इसका मिड है, यहाँ पे CV का 22 आ जाएगा, कंस्ट्रक्शन मसल का 22। फिर एक पॉइंट हमारे मिडिल फिंगर में इंडेक्स फिंगर की तरफ जो मेरिडियन चलती है वो स्टमक की चलती है, मगर यहाँ पे जो है ये स्टमक का 40 थोड़ा सा टर्न कर जाता है। जो इस वाली किनारे की लाइन है और जो मिड की लाइन है उन दोनों का बीच का ले लीजिए, तो ये पॉइंट आ जाएगा स्टमक का 40वां। और फिर यहाँ पे देखिए हमारे लोअर बेस थंब का जो लोअर होता है उसके जो हमारे पेशेंट की फर्स्ट उंगली इंडेक्स फिंगर को रखिएगा। जब यहाँ पे हड्डी के पास रखेंगे तो इतनी दूरी पे आएगा UB का 13, ठीक है। ये वाली जो बोन उठी हुई है इंडेक्स फिंगर की तरफ वाली इस तरफ है ये पॉइंट, तो ये UB का 13 है। अब ये जो कंडीशन है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग ये सारे पॉइंट करे जाएंगे सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि बियर मैग्नेट आपके पेपर टेप में से दिखना चाहिए येलो, यानी विजिबिलिटी जो होगी मैग्नेट की वो येलो होगी। तो मैं एक पॉइंट आपको अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ, बाकी पॉइंट आप अपने आप अप्लाई कर लीजिएगा। ये देखिए ये येलो विजिबल हो गया, जितने पॉइंट है उन सबको येलो विजिबल कर लीजिएगा। दोनों हाथों में लगाइए क्योंकि इस टाइम में लंग्स को सही से फंक्शनिंग नहीं कर पा रहा है, तो इसलिए लंग्स की प्रॉब्लम आ रही है हर किसी के अंदर, और ये लंग्स को फंक्शन को इम्प्रूव करेगा, साथ ही फिर आपके जो ये ब्रीदिंग की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा, ठीक है। अब देखिए साथ में मैंने कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं करा है, मैं साथ में आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ये देखिएगा जिनके पास बियर मैग्नेट है वो तो बियर मैग्नेट दोनों हाथों में लगा लीजिएगा, इस तरह से येलो विजिबल हो जाएगा। जिनके पास बियर मैग्नेट नहीं है मेथी दाना है तो इस तरह से एक एक पॉइंट को 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। जब भी टाइम मिले मेथी दाने वाले को प्रेशराइज कर लीजिएगा, बियर मैग्नेट वाले को प्रेशराइज नहीं करा जाता, इस बात का ध्यान रखिएगा। और 10 से 12 घंटे लगा कर रखिए, या फिर जब तक लगाइए 24 घंटे भी लगा सकते हैं, मगर उसमें से अगर गीले हो जाए तो उसको हटा दीजिए, फिर टेप को चेंज कर लीजिए, फिर रीअप्लाई कर लीजिए, क्योंकि अगर इसको रीअप्लाई कर लेंगे तो आपकी रिकवरी फास्ट हो जाएगी। जो फ्लेगम यानी जो कफ है ज़्यादा बन रहा है कफ का बनना भी ख़त्म करेगा, यानी कफ को सुखाएगा, और जो पोर्स स्किन पोर्स और बॉडी के अलग ऑरिफिस जितने भी छेद होते हैं वो बंद हो चुके होते हैं इस टाइम के ज़ुकाम में, उनको खोलने की कोशिश करेगा, उनमें से ड्रेन करेगा, जितना भी कफ होगा उसको ख़त्म कर देगा नॉर्मल तरीके से। बाकी आप जो मेडिसिन ले रहे हैं वो लेते रहिए, साथ में एक पॉइंट लगा लीजिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, ताकि लोगों को पता चल जाए। आयुर्वेदिक कैपेसिटी सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं, फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती। बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा और बेल आइकन में ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं आयुर्वेदिक के पेशेंट 4 हल्द्वानी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट से बोल रही हूँ, और सी यू नेक्स्ट टाइम।